सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को नए नए टाइप के नॉलेजेबल वीडियोस देखने के लिए। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पतंजलि तुलसी घनवटी मेडिसिन के बारे में। तो दोस्तों इसका क्या प्राइस है, क्या फ़ायदे हैं, कैसे आपको लेना है, क्या साइड इफ़ेक्ट है, ये सारी जानकारियाँ जो है दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो सबसे पहले हम प्राइस से शुरुआत करते हैं। तो 90 रुपये में जो है आपको ये डब्बी मिलेगी और 40 ग्राम की डब्बी रहेगी और इसके अंदर जो मेडिसिन जो या फिर मैं बोलती हूँ जो टैबलेट आएंगी ना वो 500 mg की रहेंगी। तो दोस्तों तुलसी के बारे में तो आपको पता ही है, नाम से आप ये समझ गए होंगे तुलसी घनवटी, तुलसी के कितने फ़ायदे हैं। और आप में से कई लोग दोस्तों तुलसी यूज़ भी करते होंगे, कई लोग चाय में लेते हैं, कई लोग वैसे ही खाते हैं। तुलसी के बहुत सारे फ़ायदे हैं दोस्तों, अनेकों फ़ायदे हैं और बहुत जो है सदियों से लोग इसको जो है ऐसे ट्रीटमेंट के तौर पर भी लेते आए हैं। तो दोस्तों ये सबसे पहले बता दूं खरीदनी कहाँ से है। कई लोगों के मन में डाउट आता है खरीदनी कहाँ से है। ये तुलसी जो पतंजलि की तुलसी घनवटी है, तो ये मेडिसिन जो है आप पतंजलि के जो आरोग्य केंद्र होते हैं वहाँ से खरीद सकते हो। और अगर वहाँ से नहीं मिलती है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। तो ऑनलाइन जो है दोस्तों अमेजोन से भी परचेस कर सकते हो, घर बैठे बैठे मंगा सकते हो आप। तो दोस्तों चलिए हम बात करते हैं इसके फ़ायदे के बारे में। तो दोस्तों इधर मैं बताना चाहूँगा इसमें जो इंग्रेडिएंट्स या फिर मैं बोलता हूँ कंपोजिशन यूज़ हुआ है वो है तुलसी, और केवल तुलसी ही यूज़ हुआ है। तो आप इसके फ़ायदे के बारे में बात करते हैं। ये आप टैबलेट लेते हो तो इससे क्या फ़ायदे मिलते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों फीवर के लिए काफ़ी अच्छी है। अगर आपको बार बार फीवर आता है तो आप ये टैबलेट ले सकते हैं। इससे क्या होगा, आपका इम्यूनिटी सिस्टम जो है स्ट्रॉन्ग करेगा। कई लोगों को दोस्तों सर्दी खांसी हो जाती है तो देखा होगा आपने, चाय में खाते हैं, वैसे भी खाते हैं, चाय में मतलब डाल के उसकी चाय पीते हैं तो काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। तो सर्दी खांसी फीवर में काफ़ी फ़ायदा मिलेगा, जिससे कि आपको फीवर वगैरह ना हो, कफ एंड कोल्ड सर्दी खांसी ना हो। और फीवर दोस्तों किसी भी प्रकार का हो, चाहे वो चिकनगुनिया हो, डेंगू हो, वायरल हो, सब में जो है ये काम करती है, आपका इम्यूनिटी सिस्टम जो है बढ़ाती है ये पतंजलि की तुलसी घनवटी। इसके अलावा दोस्तों अगर आप अस्थमा के पेशेंट हो तो इसको ले सकते हो। और जैसे कि दोस्तों आपको अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में कभी इन्फेक्शन होता है या फिर हम बोल दो चेस्ट में इन्फेक्शन होता है तो उसमें भी जो है ये मेडिसिन ले सकते हो। काफ़ी ज़्यादा यूजफुल और इफेक्टिव मेडिसिन है ये। तो इस प्रकार से देखा दोस्तों आपने कितने फ़ायदे हैं इसके। और इसके अलावा दोस्तों और भी फ़ायदे हैं। अगर किसी को हार्ट डिजीज़ है, हार्ट की बीमारी है, अर्थराइटिस है, उसमें भी दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। कई लोगों को दोस्तों काफ़ी फ़ायदा मिला है। तो इस प्रकार से इसके अनेकों फ़ायदे हैं। अब हम डोज के बारे में बात कर लेते हैं। इधर इसके डोज क्या है। तो दोस्तों अगर आपकी उम्र 12 साल से ऊपर है तो आप एक टैबलेट सुबह शाम लीजिए। और अगर आपकी उम्र 12 साल से कम है, 12 साल से कम मतलब 5 से 12 साल है, तो आप आधी टैबलेट आपको एक खानी है, मतलब 24 घंटे में एक टैबलेट लेनी है। जैसे कि सुबह आपने आधी ले ली और आधी टैबलेट आपने शाम को या रात में ले ली, इस प्रकार से आपको लेना है। और खाना खाने के बाद लेना है, खाना खाने के बाद मतलब आधे घंटे बाद। और आप ये जो है पानी के साथ भी ले सकते हो, दूध के साथ भी। अगर आप दूध के साथ लोगे तो काफ़ी ज़्यादा आपको फ़ायदे मिलेंगे। तो मैं इधर रिकमेंड करूँगा आप दूध के साथ लीजिए। अब ये दोस्तों मेडिसिन जो है मेल फीमेल कोई भी ले सकते हैं और बच्चे भी ले सकते हैं। बच्चे लेकिन जैसे कि मैंने बताया 5 से ज़्यादा उम्र है तभी, 5 से कम उम्र है तो एक बार डॉक्टर से जो है आप सलाह ले लीजिए। और वहीं प्रेग्नेंट वुमेन है तो वो भी ले सकती हैं। लेकिन इधर मैं बोलना चाहूँगा अगर प्रेग्नेंट वुमेन है तो प्लीज़ जो है एक बार डॉक्टर से कंसल्ट कर लें तो अच्छा रहेगा, क्योंकि अननेसेसरी कोई भी मेडिसिन हमको नहीं लेना चाहिए अगर प्रेगनेंसी है तो इधर देखा दोस्तों। अब हम बात करते हैं रिजल्ट के बारे में। इसका जो है रिजल्ट कब तक मिलेगा। तो रिजल्ट दोस्तों कम से कम आप 1 महीना लीजिए, आपको बिल्कुल रिजल्ट मिलेगा। और बेस्ट रिजल्ट के लिए जो है आपको 3 महीना कम से कम लेना पड़ेगा। तो दोस्तों रिजल्ट की अगर मैं बात करूं तो रिजल्ट किस चीज़ का रिजल्ट, तो दोस्तों इधर जो है आपका इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रॉन्ग करने के लिए बात कर रहे हैं हम। जैसे कि बार बार आपको फीवर होता है और जैसे कफ एंड कोल्ड होता है, सर्दी खांसी हो जाता है, तो इधर हम उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो उसमें क्या होगा, आपका इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रॉन्ग रहेगा। दोस्तों ये हर्बल ट्रीटमेंट है, तुलसी है और ये 100% वेजिटेरियन भी है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको काफ़ी कुछ समझ में आ गया होगा। और अभी भी कोई डाउट है तो बिल्कुल आप मुझे कमेंट द्वारा पूछ सकते हैं। और इस टाइप से अगर आपको और भी हेल्थ से रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हैं आप तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। और वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक आप बने रहिए देखते रहिए आपके अपने चैनल में नॉलेज फॉर इंडियन।